ट्रैक्टर में माटी लोडिंग किया जा रहा है, कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है। इसमें जेसीबी द्वारा फंस चुका था, निकल नहीं रहा और देखिए निकलने के कारण इसको पीछे से खींचा गया और उसको निकाला जा रहा है। बहुत पावर है, 3DX पीछे से धक्का दे रहा है ताकि इसको दिक्कत ना, धक्का देके इसको निकाला जा रहा है। वाह कितना खूबसूरत। जेसीबी में पावर बहुत ज़्यादा है, 3DX है ना, इसलिए इसको खींच रहा है और खूबसूरत भी इसको पावर DXC द्वारा इसको खींचा जा रहा है। ये तो बहुत खूबसूरत। खींचने के बाद इसको ऊपर चढ़ाया जा रहा है। ट्रैक्टर में उतना पावर नहीं कि इसको खींच सके। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इसके लिए आपको